आजकल छोटे बड़े सभी को खांसी का मसला है। तो खांसी के लिए आपने क्या करना है, इसका मुकाबला करने के लिए दूध में चुटकी भर हल्दी का सफ़ूफ शामिल करके उसे पी लें। और हल्दी कोशिश करें घर में साबुत ला के खुद पीसें, क्योंकि जो बाज़ार में मिली हुई होती है वो खालस नहीं होती। इस हल्दी मिला हुआ ये दूध बड़ों के साथ छोटे बच्चों को भी दिया जा सकता है। हल्दी और दूध वैसे भी सेहतबख्श ग़िज़ाएँ हैं जो जिस्म को सेहतमंद रखने में अहम किरदार अदा करती हैं। तो ये चंद दिन आप इसको बच्चों को या खुद लेंगे तो आपको फ़र्क महसूस होगा।